जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज भक्तों। मैं बालाजी का छोटा सेवक। बालाजी के यूट्यूब चैनल का नाम बालाजी की कृपा है और वंशु डीबी के व्लॉग्स है, उसमें आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, जिसे हनुमान जी चला रहे हैं। सबसे अच्छा अनुभव और सच्चा अनुभव आप सुनने जा रहे हैं। ऐसा आपके साथ भी होता है? क्या आपके घर में पायल की आवाज आती है? क्या आपके घर में पायल की आवाज आती है? क्या आपके घर में मंदिर के सामने पायल की आवाज आती है, जैसे कोई नाच रहा हो? ऐसा हुआ आपके साथ? इनके साथ हुआ। वो क्या? वो ये कि इन्होंने बताया कि भैया, मैंने जब जब लाइव में पूछा, आपने मुझे नेगेटिविटी का कुछ बताया कि नेगेटिविटी, पूजा पाठ हम करते हैं, हनुमान चालीसा पढ़ते हैं। फिर जब पढ़ते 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 आपने बताया कि हनुमान जी की कृपा आप पे हो चुकी है, दो तरंग या दो शक्तियां आपके साथ जुड़ चुकी हैं, एक माता की कृपा भी है आप पे। मैं अच्छी पूजा करती हूँ, दर्शन भी मुझे होते हैं भैया, आपने सही कहा, दर्शन होते हैं। लेकिन भैया, रात को 1:30 बजे के आसपास मैं डर गई। मेरे कमरे में, मतलब मैं वॉशरूम गई, वॉशरूम से आके मैं लेटने की कोशिश की मैंने, तो मतलब 1:30 बजे नींद खुल गई। फिर मैं वॉशरूम करके आई, लेटी, तो लेटने पे मेरे को नींद नहीं आई। और जब मैंने और सोने की कोशिश की तो मुझे पायल की आवाज़ आनी शुरू हो गई। और ऐसी आवाज़ आई जैसे मेरे मंदिर के सामने पायल की आवाज़, पायल पहन के कोई नाच रहा हो। देखा तो कोई नहीं था और मुझे उस समय डर बहुत लग रहा था। फिर मुझे याद आया, आपने बताया था कि हनुमान जी की तरंग है, माता की कृपा है, तो मैंने विनती की कि अगर कोई माता है जो खुश होकर नाच रहे हैं तो वो ना नाचे या पायल की आवाज़ आनी बंद हो जाए, चले जाए यहाँ से। मुझे डर लग रहा है। कोई माता या कोई कृपा नहीं है, कोई भूत प्रेत है, तो मैं, मेरे जो हनुमान जी महाराज की तरंग मेरे पास है, जो माता की कृपा है, उनसे विनती करती हूँ उसकी आवाज़ बंद करो, उन्हें भगाओ। और मैं हनुमान चालीसा पढ़ती हूँ। हनुमान चालीसा पढ़ते पढ़ते वो सो गई। अब इन्होंने पूछा क्या था भैया, और सोते समय उन्होंने ये अनुभव किया, ये अनुभव उनको आया कि स्वप्न में कोई फोन आया है और फोन ये उठा रही हैं। उठाते समय उसी दिन उसी समय का है ये सपना, अनुभव ये उसी समय का है। फोन उठाया तो उठा के कोई लेडीज बोल रही है, आप अपने घर में पूजा करते हो ना दोनों टाइम? उन्होंने बोला हाँ। क्यों, आपको क्या करना? तो बस इतना ही बोला। एकदम से क्या हुआ, ये मार्केट, इन्होंने देखा ये मार्केट में खड़े हैं और मार्केट में एक औरत इन्हें देख रही है दूर बैठी बैठी, और इनको ये आभास होगा ये वही फोन वाली औरत है, जबकि फोन पे तो चेहरा नहीं दिखा था, लेकिन ये फोन वाली औरत है जो इनको देखे जा रही, देखे जा रही, देखे जा रही। और वहां एक मंदिर भी है और कोई कह रहा है कि तुम इनसे डरो मत। ये आदमी और औरत हैं, ये पूजा पाठ करते थे, ऐसी जगह की पूजा पाठ करते थे जहाँ पे मूर्ति नहीं होती उस मंदिर में, वहां सिर्फ पैरों के चिन्ह बने होते हैं, वहां पूजा पाठ करते हैं। फिर भी इनको उनसे डर लग रहा है, ये बच के भाग रहे हैं। कोई कह रहा है डरो मत तुम, ऐसे कोई कह रहा है, फिर भी इनको डर लग रहा है। ये देखते हैं इनके घर के मंदिर में भी वैसे ही पैरों के चिन्ह बने हुए हैं। और फिर इन्होंने ये बोला, एकदम से कोई आदमी आया, दाढ़ी मूछ में, इस तरह से कोई नेगेटिव टाइप में, मुझे गलत तरीके से पकड़ने की कोशिश की उसने, तो मैं बंदर की तरह हो गई हूँ और मैंने उसको पकड़ के चाटे चाटे मारे और मेरी आंख खुल गई। भैया ये क्या था? वो कौन थे? वो महिला कौन थी? ये हो क्या रहा है? तो उसका मैं जवाब देने जा रहा हूँ। ये तो प्रश्न, ये तो उनका अनुभव था, फिर उनका प्रश्न है, और अब ये उनके हमारी तरफ से उत्तर है। 3 in 1 वीडियो होने वाली है। हनुमान जी महाराज की कृपा इनके पास है, 2 तरंग है, माता की भी कृपा है। ये 100% सच बात है, ये खुद इन्होंने पुष्टि की है। दूसरी बात, वो कौन थी महिला? वो जब जिंदा थी तो वो पूजा पाठ करती थी, लेकिन वो ऐसे नाच रही है और उसके घर में होने से डर लग रहा है आपको, तो वो अच्छा नहीं है। दिव्य चीज होगी, माता होगी तो माता के रूप में दर्शन देगी। इस तरह से घूर रही है तो वो अच्छा नहीं है, वो नेगेटिविटी है, वो एक चुड़ैल है। और चुड़ैल ही वो औरत है, और वो पूजा पाठ तो करती है लेकिन चुड़ैल है, वो तंग करना चाहती है। उसके साथ जो आदमी है वो गलत तरीके में दिखाया आपको, वो वही आदमी जो आपको गलत तरीके से टच करने की कोशिश करा, जिसको आपने मारा है। आपने क्यों मारा है? आपका शरीर, आप जब मार रहे थे तो आप बंदर की तरह छलांग लगा के उसके ऊपर चले गए। हनुमान जी की तरंग थी, इसीलिए आपने उसको मारा। मतलब कहने का ये है, मैं यही कहूंगा कि वो पूजा पाठ करते थे तो करते थे, तुम्हारे घर में क्यों आए? भागो यहाँ से, अपने घर जाओ। नेगेटिविटी है वो, हस्बैंड वाइफ दोनों। हनुमान जी महाराज कृपा करें, आपकी सारी समस्या का समाधान करें। जो विधि या पाठ बताया हो वो करते रहें, डरे नहीं। वो नुकसान नहीं पहुंचाएंगे वो आपको, लेकिन नुकसान भी नहीं पहुंचाएंगे तो वो है क्यों? कुछ चमत्कार करके दिखाओ, आपका फायदा करके दिखाओ। भगवान को ही पूजना, किसी और को पूजना नहीं।
और बजरंग बली ने चाहा, माता ने चाहा तो वो चले जाएंगे। हाँ, वो भक्ति करते हैं, माता की भक्ति करते हैं, उन्हीं के मलिन में चल रहे हैं, गण है वो, तो मैं सही बताऊं, मलिन में है तो वो गंदे काम गंदे तरीके से दिखेंगे। जब उसकी मलिनता साफ हो जाएगी, शायद आपका फायदा करें, शायद वो भस्म हो जाए। हनुमान जी की जो मैंने विधि वगैरह पाठ वाठ जो बताया हो वो करते रहना। बजरंग बली से विनती करता हूँ, बाबा इन पर कृपा करें, इनका नाम ये है। और जो नेगेटिव चीज पायल पहन के घर में नाच रही थी, वो शुद्ध हो जाए या चले जाए जहां से आए हैं। अगर शुद्ध हो जाए तो इनकी मदद करें, यही मेरी हनुमान जी महाराज से विनती है। और बाबा ने चाहा तो सब कुछ अच्छा होगा, लेकिन कोई आदमी आपको पकड़ के गलत तरीके से कर रहा है तो वो आदमी भूत ही है, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये इनका कुछ अनुभव था। आपके घर में भी इस तरह की समस्या होती होगी, ये थोड़ा विचित्र है। घर में आवाज आना, पायलों की आवाज आना, फिर ऐसे होना, फिर ये दिखना कि वो चीज तो पॉजिटिव में है, पूजा पाठ करते थे, लेकिन फिर भी डर क्यों लग रहा है फिर उनसे? दिव्य चीज होगी, पूजा पाठ के भगवान के गण होंगे, माता के गण होंगे, तो डर नहीं लगेगा, आशीर्वाद देंगे। तो घूर के देख रहे हैं, घूर के, व्हाट इज दिस? घूर के कौन देखता पता है ना आपको? जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय जय श्री सीताराम, जय हनुमान जी महाराज की जय।